हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हमारा ग्रुप का एक एमटीबी का वो पीछे का फ्री व्हील काम नहीं कर रहा, मतलब ख़राब हो गया। शायद उसका अंदर का बियरिंग ख़राब हो गया। पीछे भी चलाता हूँ तो ख़राब, पीछे भी नहीं चलता, सामने भी नहीं चलता। तो फिर उसको खोल के आप नया फ्री व्हील लगाना पड़ेगा। वीडियो देखते रहिए, कैसे करके लगाते हैं देखिए। 13 mm स्क्रू लेके पीछे का पहिया खोल लेते हैं, पीछे का व्हील। उसके बाद साइकिल को रखते हैं साइड पे। खोलने के लिए ये सारा टूल्स आपको ज़रूरत पड़ेगा। पीछे का फ्री व्हील खोलने के लिए ये फ्री व्हील ओपनर टूल चाहिए आपको। 2 तरह के होते हैं, ये देखिए। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बहुत बहुत हार्ड होते हैं खोलने के लिए, बहुत टाइट से, बहुत जान लगता है, बहुत डिफ़िकल्ट भी है खोलने के लिए। और 24 नंबर का स्पिनर लेके घुमाना पड़ेगा एंटी क्लॉकवाइज। बहुत ताकत लगते हैं। दूसरा वाला स्पिनर ट्राई करता हूँ, पूरा ताकत लगा के। बंदा बहुत मेहनत कर रहा है को ट्राई करने के लिए। साइकिल प्रॉब्लम हो गया, जिस व्हील 2 घंटा हो गया, अभी भी नहीं खुल पाया। बहुत ताकत लगता है इसको खोलने के लिए। अरे यार हले एक सेकंड में गुरु जावा, एक पास सुन लो। हाँ बड़ा औखा तुमने रे गुरु 2 घंटा करने के बाद फाइनली खुल गया। ये बहुत डिफिकल्ट है इसको खोलने के लिए। इसको क्लीन करना पड़ेगा अभी। WD-40 से क्लीन करके वो नया वाला को लगाएंगे। ये पुराना वाला, ये नया वाला को लगाएंगे। ये फ्री व्हील बहुत डिफिकल्ट है खोलने के लिए। अगर कैसे होता तो अच्छा होता, फ्यूचर में अपग्रेड। अभी WD-40 से क्लीन करते हूँ। पूरा 10 मिनट वेट करने के बाद ये पुराना कपड़े से क्लीन कर लेता हूँ। पूरा अंदर पूरा कीचड़ भरा है, अभी क्लीन कर लेते हैं। कितने भी डस्ट मिट्टी वगैरह है सब क्लीन करके निकाल दे। क्लीनिंग के लिए ये WD-40 बहुत बढ़िया काम करता है। क्लीन हो गया। अभी नया वाला ये है नया वाला, फ्लिपकार्ट से मंगाया था। इसको ऐसे करके बिल्कुल सीधा करके लगाना पड़ता है, वरना ये टेढ़ा हो जाता है। पूरा टेढ़ा हो गया। सेम से
दे। इसको टाइट करने के लिए टूल्स की ज़रूरत नहीं है, हाथ से भी टाइट कर सकते हैं। शम्मू 7 दे गियर गन लगाते हैं। पूरा रात हो गया। ये लगाने के लिए इजी है, लेकिन वो फ्री व्हील खोलने के लिए बहुत टाइम लगता है, बहुत ताकत भी लगता है। फ्री व्हील का सिस्टम बहुत घटिया सिस्टम है। अगर कैसेट होता तो 1 मिनट में खोल सकता है, इसलिए बढ़िया होता है। साइड नहीं नाटक लगा मसला हो गया।